ये है एक प्यारा सा व्हाइट गेमिंग पीसी बिल्ड, जैसे कि आप देख सकते हो ये पूरा व्हाइट पीसी बिल्ड है। तो किशन सर, ये पीसी बिल्ड के बारे में हमें जरा बताना। ओमकार भाई, ये पीसी मेन कस्टमर का क्रिएटिविटी वर्क मतलब उसका एडिटिंग प्लस 2K लेवल की गेमिंग करने के लिए उन्होंने खरीदा है। इसके अंदर हमने यूज किया है MSI की तरफ से आने वाला Z790 Tomahawk Ti Max वाला i9 14900K 32 GB की 2 रैम, लेकिन अभी एक इंस्टॉल किया हुआ है कस्टमर के पास, एक ऑलरेडी रैम है, लेकिन मैं जो बता रहा हूं आपको 64 GB रैम के साथ में 1 TB की Samsung 990 Pro NVMe Gen 4 SSD 1 TB वाली 850 वॉट्स Aorus का गोल्ड रेटेड फुल्ली मॉड्यूलर व्हाइट वाला पावर सप्लाई। इसके अलावा 4070 Ti सुपर 16 GB वाला व्हाइट वाला ग्राफिक कार्ड। ये मत कमेंट करना है कि यार 5080 ले लेता, इसी चक्कर के अंदर सब 40 सीरीज के प्राइसेस बढ़ गए हैं। वो क्यों बढ़े, डेडिकेटेड वीडियो ओमकार भाई के चैनल पे आ जाएगा। फ्रेंड्स, कमेंट के अंदर बताओ यार ये केस कौन सा वाला मॉडल है लियान का, और कौन से वाले फैन हमने इसके अंदर यूज किए हैं। तो सर, टोटल पीसी बिल्ड का क्या कॉस्ट? 2.25 लाख रुपए आपके बजट के अंदर आ जाएगा। ओके, तो गाइस, अगर कोई कंप्लीट पीसी बिल्ड बाय करना रहेगा, एक व्हाइट गेमिंग पीसी बिल्ड बाय करना रहेगा, तो आप SCL गेमिंग को जरूर कांटेक्ट कर सकते हो। किशन सर का नंबर मैंने पिन कमेंट में दे दिया है।